गुड मॉर्निंग टू ऑल न्यू मॉम्स। आई होप यू ऑल विल बी गुड। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि न्यूबॉर्न बेबी को डकार दिलाने का क्या सही तरीका है और न्यूबॉर्न बेबी को डकार क्यों दिलाई जाती है और डकार दिलाना क्यों ज़रूरी होता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर माँ के माइंड में होता है कि दूध पीते पीते अगर बच्चा सो जाए तो भी क्या डकार दिलाना ज़रूरी होता है, और अगर कभी कभी ऐसा होता है कि बच्चा डकार नहीं लेता है तो उस सिचुएशन में क्या करें। तो ये सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो पे एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। सो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले बात करते हैं कि डकार क्यों दिलाई जाती है। एक्चुअली न्यूबॉर्न बेबी मुंह के ज़रिए सांस लेते हैं, क्योंकि उन्हें नहीं पता है कि नाक के ज़रिए सांस लेना है और मुंह के ज़रिए दूध पीना है। तो वो मुंह के ज़रिए सांस लेते हैं, फिर दूध पीते हैं, फिर सांस लेते हैं, फिर दूध पीते हैं। ये साइकिल चलती रहती है, इसलिए उनके जो है पेट में हवा चली जाती है, तो उस हवा को हम डकार के थ्रू बाहर निकालते हैं। अब बात करते हैं कि न्यूबॉर्न बेबी को डकार दिलाना क्यों ज़रूरी होता है। अगर आप अपने बच्चे को दूध पिलाने के बाद डकार नहीं दिलाते हैं तो उसके पेट में गैस बनने, पेट में दर्द होने या कॉलिक पेन होने के चांसेस हो सकते हैं। और अगर दूध पिलाने के बाद आप बच्चे को लिटा देते हैं तो बच्चा वॉमिटिंग कर देता है, बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट फील करता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने बच्चे को हर फीड के बाद डकार ज़रूर दिलाएं, चाहे बच्चा बॉटल फीड पे हो या ब्रेस्ट फीड पे। अब बात करते हैं डकार दिलाने का सही तरीका क्या है। तो वैसे तो डकार दिलाने के 3 तरीके हैं, बट जो सबसे कॉमन और आसान तरीका है जो हम सब लोग यूज़ करते हैं वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो उसके लिए आपको अपने बच्चे को अपराइट पोजीशन में लेना है और ये इंश्योर करना है कि बेबी का चिन यानी कि ठुड्डी आपके शोल्डर पे सपोर्ट ले रहा हो और बेबी का पेट आपके सीने पे टच कर रहा हो। फिर दूसरे हाथ से बेबी के बैक को थपथपाना है और बीच बीच में रब करना है। थपथपाना है और बीच बीच में रब करना है। ऐसा करने से बच्चा डकार ले लेता है और काफ़ी कंफर्ट फील करता है। अब बात करते हैं कुछ कॉमन क्वेश्चंस की जो हर माँ के माइंड में होता है कि बच्चा अगर दूध पीते पीते सो जाए तो भी क्या डकार दिलाना ज़रूरी होता है। तो जी हाँ, तो भी डकार दिलाना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपका बच्चा दूध पीते पीते सो जाता है तो भी आप उसको डकार ज़रूर दिलाइए। आप अपने बच्चे को डकार वाली पोजीशन में कम से कम 5 से 7 मिनट तक लेके रखिए। बच्चा डकार ले लेगा, उसके बाद ही आप बच्चे को बेड पे लिटाइए। और बच्चे को जन्म से लेकर 8-9 महीने तक डकार दिलाना ज़रूरी होता है। सेकेंड कॉमन क्वेश्चन ये है कि अगर बच्चा कभी कभी डकार नहीं ले रहा है तो क्या करें। तो कभी कभी ऐसा होता है कि बच्चा डकार नहीं लेता है, बहुत देर हो जाती है फिर भी बच्चा डकार नहीं लेता है। तो उस सिचुएशन में पहले तो आप बच्चे को अपराइट पोजीशन में लेकर रखिए, डकार वाली पोजीशन में लेकर रखिए। कोशिश यही करिए कि बच्चे को डकार दिलाएं। बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है, 2-3 मिनट और वेट करिए, तब तक आए बच्चे को, कोशिश करिए कि डकार ले ले बच्चा। और अगर फिर भी बच्चा डकार नहीं लेता है तो बच्चे को आप करवट लिटाइए। बच्चे का जो राइट साइड है वो नीचे की तरफ हो और लेफ़्ट साइड जो है ऊपर की तरफ हो। इससे जो है बच्चे का फूड पाइप, मुंह और पेट एक डायरेक्शन में आता है, एक ही लाइन में आता है, जिससे जो है एक्स्ट्रा हवा बाहर निकल जाती है। तो गर्ल्स, डकार से रिलेटेड जितनी भी क्यूरी थी वो मैंने सारी क्यूरी इस वीडियो में कवर कर लिया है। अगर आपकी और भी कोई क्यूरी है तो कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं उसको भी कवर करूँगी। तो गाइस, डकार दिलाना बच्चे को इतना ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर आप बच्चे को 10 फीड दे रहे हैं और आपने बच्चे को 9 बार डकार दिलाया, एक बार नहीं दिलाया, तो बच्चा अगले 24 घंटे परेशान हो सकता है। इसलिए आप अपने बच्चे को डकार ज़रूर दिलाइए। तो चलिए, इसी के साथ मैं ये वीडियो यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।